Hello everyone, welcome back to my channel and today's video is all about cough and cold. आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा कि मेरा एक छोटा बेटा है जो कि 4 इयर्स का है और उसके अलावा हम सबको ही आजकल बहुत, क्योंकि वेदर में काफी चेंजेस हो रहे हैं, कभी गर्मी हो रही है, कभी ठंडक पड़ रही है, कभी फिर से ठंडी हवा चल रही है, तो हम सबको ही इस मौसम में कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम रहती ही है। इवन लास्ट मंथ पूरा मंथ मुझे बहुत ही बेकार वाला कफ था। सो मैंने कुछ होम रेमेडीज करी थी अपने कफ एंड कोल्ड को क्योर करने के लिए, तो आई जस्ट वांट टू शेयर इट विद यू। तो गाइस, I thought of sharing it with you, so that's why I'm making this video. I have near about 10 to 11 home remedies to cure cough and cold. So let's start it. So guys, the most simple remedy is ginger tea, जो कि हम लोग ऑलमोस्ट डेली, मेरे घर पे तो एटलीस्ट डेली पीते हैं। जिंजर टी सबसे बेस्ट एंड इजी रेमेडी है कफ एंड कोल्ड के लिए। सो आप जिंजर टी दिन में 2 बार ही पी सकते हैं, 2 से 3 बार। जब भी आप टी पिए उसमें जिंजर डाल लें, जो कि बहुत हेल्प करेगा आपके कफ एंड कोल्ड को ख़त्म करने के लिए। सो गाइज, हमारी सेकेंड रेसिपी है जिंजर और हनी। आप जिंजर का जूस निकाल लीजिए, 1 चम्मच जूस में 1 चम्मच हनी निकालिए और इसे दिन में 2 बार ही लीजिए, जो आपके कफ को एकदम ही क्लीन कर देगा और आपके कोल्ड को भी ठीक करने में बहुत ही हेल्प करेगा। नेक्स्ट रेमेडी इज अ थेरेपी, एक्चुअली इट्स अ गागल थेरेपी। आप सब लोग और मैं भी इवन बचपन से ही सुनती आ रही हूँ कि गागल करने से हमारा कफ बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। तो या गागल करते टाइम आप 1 गिलास पानी में लूक वार्म वाटर लीजिएगा, उसमें 1 गिलास पानी में आधा चम्मच नमक और पिंच ऑफ टर्मरिक डाल लीजिए, जो कि आपके कफ को एकदम क्लीन करने में और भी ज़्यादा हेल्प करेगा। नेक्स्ट इज हनी, सिनेमन एंड लेमन। टी कह लीजिए, सिरप कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए। आप 1 गिलास पानी लीजिए, उसमें 1 चम्मच हनी डालिए, उसको डबल बॉइलिंग मेथड के थ्रू बॉईल कीजिए। डबल बॉइलिंग जैसे आप चॉकलेट मेल्ट करते हैं वैसे ही। और जब वो हाफ हो जाए, मतलब 1 गिलास पानी जब घटकर आधा गिलास हो जाए, तब उसमें आप थोड़ा सा आधा नींबू और ½ टीस्पून सिनेमन पाउडर डालिए और उसे दिन में 2 बार ही पीजिए। वो भी आपके कफ को क्लीन करने में बहुत ही हेल्प करेगा। सो गाइस, नेक्स्ट इज ब्रांडी, जो कि मैं अपने बेटे के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ तो नहीं करती, लेकिन विंटर्स में 1-2 बार इसको ज़रूर देती हूँ, क्योंकि ब्रांडी जो है वो बहुत ही गर्म होती है और हमारी बॉडी को भी गर्म करती है। तो जो चेस्ट में कंजेशन हो जाती है कफ की वजह से, उसको ब्रांडी कम करने में बहुत ही हेल्प करती है। इसके लिए आप 1 टीस्पून ब्रांडी में 1 टीस्पून हनी मिक्स करके बच्चों को रात को सोते से पहले पिला दीजिए और उनको सर्दी जो लगी होगी वो एकदम से ठीक हो जाएगी। ये मेथड मेरा फेवरेट है एटलीस्ट। सो गाइस, नेक्स्ट इज ब्लैक पेपर और मिश्री का जो मिक्सचर है वो आपके कफ के लिए बहुत ही बेहतरीन है। आप 1 चम्मच पीसी हुई काली मिर्च और 1 चम्मच मिश्री पीसी हुई, मतलब दोनों को पीस लीजिए एक बराबर मात्रा में, और उसमें थोड़ा सा घी मिला के, इतना घी मिलाइए देसी घी के उसकी गोलियां बन जाएं। तो थोड़ा सा देसी घी मिला के उनकी गोलियां बनाइए और सुबह शाम 1-1 गोली आप खाइए, जो कि आपके कफ के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। सो गाइज, नेक्स्ट इज हल्दी वाला दूध, जो कि हमने बहुत बारी सुना और शायद बहुत बारी पिया भी है। तो इसके लिए आप हल्दी को तवे पे भून लीजिए थोड़ा सा, और आधा चम्मच हल्दी लेकर 1 गिलास दूध में मिलाकर पीजिए। ये आपकी जो गले में कफ है या जो आपकी चेस्ट में कंजेशन हो रही है कफ की वजह से, बलगम जम रही है, ये उसको ख़त्म करने में बहुत ही हेल्प करता है। सो गाइस, नेक्स्ट इज दिस इज अदरक, तुलसी, जिंजर एंड हनी पेस्ट। आप जिंजर और तुलसी का पेस्ट बना लीजिए इक्वल मात्रा में। जैसे कि अगर आपने जिंजर का पेस्ट बनाया है तो 1 चम्मच पेस्ट लीजिए, 1 चम्मच तुलसी लीजिए, उसमें आधा नींबू डालिए और उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करके सुबह उठकर और रात को सोने से पहले 1-1 चम्मच खाकर सोइए, जो कि आपके कफ को बिल्कुल ही क्लीन कर देगा आपके गले से। ऐसा नहीं है कि ये सब चीज़ें एक दिन में ही काम करती हैं, आपको डेली इन चीज़ों का यूज़ करना पड़ेगा, तभी आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। एंड लास्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, जब भी आपको कफ एंड कोल्ड हो
ट्राई कीजिए हमेशा लूक वार्म वाटर पीने की, क्योंकि रेगुलर वाटर शायद आपके कफ को और बढ़ा दे। लेकिन अगर आप लूक वार्म वाटर पियेंगे और साथ में इनमें से कोई भी रेमेडी करेंगे तो आपका कफ एंड कोल्ड और भी जल्दी एंड इजीली क्लीन हो जाएगा और आपको आपके कफ से बहुत जल्दी निजात मिल जाएगी, जो कि हर कोई चाहता है, क्योंकि कफ बहुत ही दिक्कत देने वाली चीज़ होती है और अगर वो आपकी चेस्ट तक पहुंच जाए तो आप लंबे समय तक बीमार पड़ सकते हैं। तो या गाइज, अगर आप जब भी पिए या जब भी आपको कफ एंड कोल्ड फील हो, लुक वार्म वाटर पीजिएगा, इससे बहुत ही फायदा होता है। होप यू लाइक माई वीडियो। इफ यू लाइक इट देन प्लीज गिव इट अ बिग थम्स अप, सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड शेयर माई वीडियो विद योर फ्रेंड्स। बाय बाय, सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो।